बदलते मौसम के साथ खांसी होना आम बात है। वेदर चेंज हो रहे हैं, बच्चे हो या फिर बड़े हो, खांसी की प्रॉब्लम तो होती है। ड्राई कफ या फिर वेट कफ, किसी भी तरह की कफ की इश्यू है तो आप इस दवा को ले सकते हैं। डोजेज भी मैंने यहाँ पे वीडियो में मेंशन कर रखा है, आप उसके अकॉर्डिंग आप डोजेज दे। बच्चे जो भी होंगे उनके डोजेज अलग होंगे, बड़े जो होंगे उनके डोजेज अलग होंगे। धन्यवाद।